दोस्तों, जैसा कि आप लोगों का मांग था कि आप साउंड के ऊपर एक वीडियो बनाइए। मेरे यहाँ साउंड आ गया, मेरे यहाँ साउंड आ गया। कई फार्मर का मांग पर ये वीडियो बना रहा हूँ कि मौसम अचानक बदल जाने पर बर्ड का जो छींकने का समस्या होता है उसको एक फार्मर किस प्रकार दूर करे। हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम साउंड प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। काहे कि साउंड का तो आने का बहुत सारा कारण होता है, हर एक मौसम में अलग अलग वजहों से आता है। लेकिन अभी जिस समय मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उस समय जो साउंड का प्रॉब्लम आता है, जैसा कि आप लोग मौसम देख रहे हैं कि तुरंत मौसम का उतार चढ़ाव होता है, तुरंत ठंडा, तुरंत गर्मी, हवा, पानी, बरसात। और उस समय जो हवा लगता है और बर्ड जो है छींक छींक करने लगता है, उस समय उस छींक छींक को एक फार्मर कितना जल्दी से जल्दी कंट्रोल करे उसके बारे में जानेंगे। काहे कि यही छींक छींक अगर ज्यादा दिन तक रहे तो सीआरडी हो जाएगा, और सीआरडी होगा उसके बाद क्या होगा और क्या आपको करना है ये तो खैर आप जानते हैं और मैं जानता हूं। तो खैर चलिए इसको एक फार्मर जितना जल्दी कैसे कंट्रोल करे उसके बारे में जानेंगे। जैसा कि मैं हर वीडियो में मैं आप लोगों को सलाह देता हूं कि कोई भी समस्या हो तो समस्या का होने का कारण को समझने का कोशिश करें कि ये समस्या आखिर हुआ तो हुआ क्यों। सबसे पहले समस्या का होने का कारण को दूर करने का कोशिश करें, उसके बाद समस्या का इलाज करें। दोस्तों, आप ये जो मुर्गा देख रहे हैं ये मुर्गा ठीक था, पर अचानक मौसम बदला, बारिश हुआ और मौसम चेंज हो गया और 2 दिनों तक मौसम खराब रहा, जिसके कारण बर्ड छींकने लगा। जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूं कि बर्ड का छींक छींक करने का कई कारण होता है, इसलिए हर मौसम में छींकने का या सर्दी का या सीआरडी होने का कई कारण होता है, और हर मौसम में मौसम के मुताबिक समस्या को हल करना पड़ता है। इसलिए जोहार पोल्ट्री यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल बटन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर फार्मिंग से जुड़ी जानकारी का वीडियो हमेशा अपलोड होता रहेगा, और जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सके। तो देखिए दोस्तों, ये मुर्गा जो देख रहे हैं ये बर्ड छिक छिक करने लगा, और छिक छिक करने का कारण था अचानक मौसम में बदलाव, अचानक बारिश का होना, जिसके कारण बर्ड में एलर्जिक खांसी हो गया। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने व्यवस्था में क्या क्या बदलाव किया गया। बारिश होने के कारण फार्म का पर्दा पूरा बंद रहा, हवा भी काफी तेज चला, जिसके कारण गले में ठंडा हवा लगने के कारण खांसी हो गया। गले में सुरसुराहट होने के कारण बर्ड छींकने लगा, जैसा कि ठंडा हवा लगने के कारण हमें और आपको होता है, उसी प्रकार इस बर्ड में भी हुआ। तो दोस्तों, इस प्रकार बर्ड का छिक छिक करने में मैं सबसे पहले मैनेजमेंट में क्या क्या बदलाव करता हूं देखिए। सबसे पहले तो जैसे ही जब भी मौका मिला, सबसे पहले फार्म का पर्दा खोलकर फार्म का रेकिंग किया गया, और कोशिश ये रहा कि बर्ड को डायरेक्ट ठंडा हवा ना लगे, ये कोशिश रहा। क्योंकि हमारे यहाँ जब भी बारिश होता है तुरंत टेम्परेचर गिर जाता है, और आप लोग तो जानते हैं कि ब्रॉयलर बर्ड जरा सा स्ट्रेस बर्दाश्त नहीं करते, और ठंडा और हवा का रुख के मुताबिक पर्दा खोला, और ये कोशिश रहा कि फार्म का गैस जितना जल्दी से जल्दी निकल जाए, ये कोशिश रहा। अब ये तो रहा फार्म में जब छिक छिक का समस्या हुआ तो मैंने किस प्रकार और कैसे मैनेजमेंट किया और क्या क्या परिवर्तन किया, उसके बाद इसका मैंने इलाज किया। किस प्रकार किया उसके बारे में जानते हैं। ये बर्ड में जो अचानक छिक छिक कर रहा था, एलर्जिक छिक छिक था, पर ये अगर ज़्यादा समय तक रहता तो सीआरडी में तब्दील हो जाता, पर यहाँ छिक छिक ही था। इसलिए मैं सबसे पहले स्प्रे किया ताकि और भी कोई बीमारी का वायरस और बैक्टीरिया अटैक ना करे। इसके लिए मैं डिसइंफेक्टेंट B904 का उपयोग किया, और ये स्प्रे हर 1 दिन के बाद किया। ये सांस संबंधी बीमारी का कारगर उपाय है। अब हमें तो पता है ये मौसम का अचानक बदलाव के कारण एलर्जिक खांसी है, इसके लिए मैं आदमी का यूज करने वाला एलर्जी का ये दवा का उपयोग 50 kg बॉडी वेट पर 1 टेबलेट का उपयोग करता हूँ। सुबह में 2 घंटा का पानी में
और शाम का पानी में आदमी में यूज होने वाला कोई भी कफ सिरप का उपयोग कर सकते हैं। मैं इस कफ सिरप का उपयोग करता हूं और इस प्रकार मौसम का खराबी में मैं बर्ड का इम्यूनिटी को बनाए रखने के लिए ई-केयर-सी या इमोलाइट या मल्टीविटामिन का उपयोग करता हूं, जिससे बर्ड का इम्यूनिटी कभी डाउन ना हो। क्योंकि जो ही इम्यूनिटी डाउन होगा बर्ड का छिक सीआरडी में बदल जाएगा। क्योंकि सीआरडी में जब भी इम्यूनिटी डाउन होता है सीआरडी हो जाता है। सीआरडी से बचना किस प्रकार है इसका भी वीडियो में बनाया हूँ, क्योंकि सीआरडी कैसा बीमारी है आप फार्मिंग करते हैं तो आप जानते हैं। वो वीडियो भी आपका काम का हो सकता है, जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और एक बात याद रखें कि सारा बर्ड का छिक सीआरडी नहीं हो सकता, पर अगर समय रहते अगर कंट्रोल ना किया जाए तो ये सीआरडी में बदल जाता है। और इस प्रकार मैंने इस बर्ड का इलाज के लिए मैं सुबह का 2 घंटा का पानी में ये दवा जो आदमी का एलर्जी का दवा है उपयोग किया। 50 केजी बॉडी वेट के हिसाब से 1 टेबलेट दिया, यानी कि 500 केजी पर 10 टेबलेट दिया। और शाम का पानी में आदमी में यूज होने वाला खांसी का दवा 5 ml 100 बर्ड पर दिया और इम्यूनिटी के लिए ई-केयर-सी का उपयोग किया। और देखिए बर्ड का छिक दूर हो गया, मतलब खांसी दूर हो गया। तो दोस्तों मेरा इलाज करने का तरीका आपने देखा, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों बर्ड का छिक करने का कई कारण होता है, इसलिए छिक करने का कारण को समझने का कोशिश करें और उसी प्रकार का इलाज करने का कोशिश करें। और ये हमेशा याद रखें कि बर्ड का सांस का बीमारी का ठीक होने में समय लगता है, इसके लिए संयम के साथ इलाज करें और समय दे। सबसे पहले अगर आपके यहाँ ये समस्या अगर हो रहा हो तो कारण को समझने का पहले कोशिश करें, जानने का कोशिश करें और उसको दूर करने के साथ साथ इलाज करें। तो दोस्तों मेरा बर्ड का छिक करने का कहने का मतलब खांसने का दूर करने का तरीका आपने देखा, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्योंकि मैं परिस्थिति के मुताबिक एंटीबायोटिक हो या कफ सिरप हो या स्प्रे हो उपयोग करता हूँ। तो दोस्तों मेरा ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगे तो एक प्यारा सा लाइक ज़रूर दे और किसी प्रकार सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ और फार्मिंग के किसी और नए समस्या के साथ। और अगर आप किसी नए समस्या के बारे में अगर जानना चाहते हैं तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं।